सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हमारे बर्ड्स को आए हुए करीब 5 दिनों का वक्त हो चुका है और इन 5 दिनों में हमने कुल इतनी इनको जगह दी है। ऑलमोस्ट 10 गालों के आसपास की जगह इन्होंने ले ली है और कल सुबह इनको नई जगह देने का आयोजन कर रहा है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इधर चूना छाट के इनको नई जगह देने का प्लान करा जा रहा है। तो सुबह ये जगह भी इनको दे दी जाएगी। सेम उधर भी वही हालत है, तो उसका ऊपर भी मैं ये शॉर्ट वीडियो बना दूंगा। बाकी यही सारा आज का अपडेट था और आज का फुल वीडियो भी मैंने इसी चैनल पर अपलोड कर रखा है, जिसमें मैंने थोड़ी डिटेल में बात करी है। बाकी इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। गुड बाय।